गुंजन पक्षी। गुंजन पक्षी को इंग्लिश में हमिंग बर्ड कहते हैं। हमिंग बर्ड मतलब गुंजन पक्षी। कौवा। कौवा को इंग्लिश में क्रो कहते हैं। क्रो मतलब कौवा। बगुला। बगुला को इंग्लिश में ग्रेट एगर्ट कहते हैं। ग्रेट एगर्ट मतलब बगुला। नीलकंठ। नीलकंठ को इंग्लिश में किंगफिशर कहते हैं। किंगफिशर मतलब नीलकंठ। गरुड़। गरुड़ को इंग्लिश में ईगल कहते हैं। ईगल मतलब गरुड़। गिद्ध। गिद्ध को इंग्लिश में वल्चर कहते हैं। वल्चर मतलब गिद्ध। गौरैया। गौरैया को इंग्लिश में स्पैरो कहते हैं। स्पैरो मतलब गौरैया। मोर। मोर को इंग्लिश में पिकॉक कहते हैं। पिकॉक मतलब मोर। बतख। बतख को इंग्लिश में डक कहते हैं। डक मतलब बतख। शुतुरमुर्ग। शुतुरमुर्ग को इंग्लिश में ऑस्ट्रिच कहते हैं। ऑस्ट्रिच मतलब शुतुरमुर्ग। मुर्गी। मुर्गी को इंग्लिश में हेन कहते हैं। हेन मतलब मुर्गी। कबूतर। कबूतर को इंग्लिश में पीजन कहते हैं। पीजन मतलब कबूतर। बटेर। बटेर को इंग्लिश में क्वेल कहते हैं। क्वेल मतलब बटेर। राजहंस। राजहंस को इंग्लिश में फ्लेमिंगो कहते हैं। फ्लेमिंगो मतलब राजहंस। तोता। तोता को इंग्लिश में पैरट कहते हैं। पैरट मतलब तोता। हुदहुद। हुदहुद को इंग्लिश में होपोय कहते हैं। होपोय मतलब हुदहुद। उल्लू। उल्लू को इंग्लिश में आउल कहते हैं। आउल मतलब उल्लू। पेरू। पेरू को इंग्लिश में टर्की कहते हैं। टर्की मतलब पेरू। हवासीन। हवासीन को इंग्लिश में पेलिकन कहते हैं। पेलिकन मतलब हवासीन। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।